कल तो भाई की पापा से पिटाई होते होते बची। हुआ कुछ ये, कल भाई सुबह से निकल गया बाहर घूमने। पापा बार बार मम्मी से पूछ रहे कहाँ गया है ये, अभी तक नहीं आया। ऐसे ही पूरा दिन निकल गया। भाई घर आया रात के 11 बजे। अब पापा का गुस्सा था 7वें आसमान पर। भाई जैसे ही घर में घुसा, पापा बोले यहाँ आओ पहले। भाई बहुत डर गया और चुपचाप पापा के सामने खड़ा हो गया जाकर। पापा बोले कहाँ था तू सुबह से? भाई तुरंत बोलता है दोस्त के यहाँ था, और कहाँ होऊंगा। पापा बोलते हैं अच्छा ठीक है, मैं अभी तेरे दोस्तों को फोन करके पूछ ही लेता हूँ कि तू कहाँ था। पापा ने भाई के सामने उसके 10 दोस्तों के पास कॉल की। 10 दोस्तों में से 4 दोस्तों ने कहा हाँ हाँ अंकल यहीं पर है, मुझे थोड़ा सा काम था इसलिए मैंने